हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सुरजीत। स्वागत है आप सबका हमारे इस नए वीडियो में। इसमें हम आप लोगों को बताएंगे अपने मोबाइल स्टोरेज को कंप्यूटर ड्राइव की तरह कैसे इस्तेमाल करें, वो भी बिना यूएसबी केबल के। इसके लिए आपके कंप्यूटर में वाईफाई या फिर यूएसबी वाईफाई एडाप्टर होना ज़रूरी है। तो चलिए जान लेते हैं आईफोन की तरह मोबाइल को कंप्यूटर से कैसे एक्सेस करें। हमारे पास यूएसबी वाईफाई अडाप्टर है, इसलिए हमें पहले कंप्यूटर में इंटरनेट देना पड़ेगा। इसी तरह के और भी वीडियोस पाने के लिए प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। और फिर हॉटस्पॉट को ऑन करना पड़ेगा। चलिए करते हैं। अब हम मोबाइल स्क्रीन पे चलते हैं और डाउनलोड करते हैं। यहाँ पर हम प्ले स्टोर में चले जाएंगे और सर्च करेंगे शेयर मी। और इसे इंस्टॉल कर लेंगे। शेयर मी को ओपन करेंगे, एग्री करेंगे। इसे जो जो परमिशन चाहिए वो हम दे देंगे। यहाँ पर ये देखिए ऊपर राइट साइड में मेन्यू बटन है, इसे हम दबाएंगे और शेयर पीसी में दबाएंगे। ये देखिए यहाँ पर हमें सबसे पहले वाईफाई को कनेक्ट करना पड़ेगा, दिखा रहा है। तो चलिए बैक चले जाते हैं। यहाँ पर हम इंटरनेट को ऑफ कर देंगे और वाईफाई सर्च करेंगे, हमारे कंप्यूटर के हॉटस्पॉट से कनेक्ट करेंगे। अब ये देखिए हमारा कंप्यूटर का हॉटस्पॉट वाईफाई, इससे हम कनेक्ट कर लेंगे। देखिए नो इंटरनेट आ रहा है। अब हम बैक चले जाएंगे और शेयर मी को फिर से ओपन करेंगे। मेन्यू से शेयर पीसी करेंगे और यहाँ पर नेक्स्ट कर देंगे और जीपीएस का परमिशन भी दे देंगे। अब यहाँ पर स्टार्ट मारिए। यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन है, पासवर्ड प्रोटेक्ट एंड पोर्टेबल। यहाँ पर आप पासवर्ड भी दे सकते हैं और पोर्टेबल भी चूज़ कर सकते हैं। इसमें कोई पासवर्ड नहीं देना पड़ेगा। हम पोर्टेबल चूज़ करते हैं और ओके कर दीजिए। अब कंप्यूटर में हम दिस पीसी को ओपन करेंगे और यहाँ पर हम एफटीपी वाला एड्रेस दे देंगे। फ़ोन में दिया गया एफटीपी वाला एड्रेस यहाँ पर टाइप करेंगे। ये देखिए मोबाइल का स्टोरेज हमारे कंप्यूटर स्क्रीन में आ गया है। यहाँ से यहाँ पर ये वाला फाइल हम मोबाइल में ओपन करते हैं। यहाँ से आप कंप्यूटर में फ़ाइल को कॉपी कर सकते हैं या फिर कंप्यूटर से फाइल मोबाइल में ट्रांसफ़र कर सकते हैं।
यहाँ से हम फाइल को कंप्यूटर में कॉपी करते हैं। अब ये वाला फाइल हम कंप्यूटर से मोबाइल में डालते हैं। यहाँ से हम मोबाइल का फाइल को डिलीट भी कर सकते हैं।